संबलपुर पुलिस द्वारा बड़ धरणर कोरेक्स निशा औषधर रैकेट पर्दाफाश होती। सदर पुलिस द्वारा 10,800 बोतल कप सिरप जबत होता बेले 26 जन गिरफ होती। घटना गोटे ट्रक, गोटे बोलेरो, दुईटी टेम्पो, गोटे स्कूटी, गोटे बुलेट, नगद 20,000 टंका सहित 12टी मोबाइल जबत होती। जबत होता कप सिरपर आनुमानिक मूल्य 21 लाख अधिक टंका जमापड़ी। नीलडुंगरी पड़ियारू यह जबत होता बेले कोलकाता आसुला कोरेक्स कप सिरप। संबलपुर पुलिस द्वारा बड़ धरणर कोरेक्स रैकेट पर्दाफाश होती। सदर पुलिस द्वारा 10,800 बोतल कप सिरप जबत होता बेले 26 जन मामलें गिरफ होती। घटना गोटे ट्रक, गोटे बोलेरो, दुईटी टेम्पो, गोटे स्कूटी, गोटे बुलेट, नगद 20,000 टंका या सहित 12टी मोबाइल फोन जबत होती। जबत होता कप सिरपर आनुमानिक मूल्य 21 लाख अधिक टंका जमापड़ी। नीलडुंगरी पड़ियारू एसबू को जबत कर कोलकाता एसबू कोरेक्स को आमदानी कथा आसूँ सामना को। गुणमणि विश्वाल संबलपुर मुख्य बर्तमान आम सहित जोड़ी सारे। गुणमणि बारंबार एभली घटना देखा मिलूँ, नुआ कथा नुहे कोरेक्स जबत हवा संबलपुर कि पश्चिम ओडिशा किंतु किंगपिन पर्यंत एपर्यंत आम पहुँची पारना। निश्चित भाव में देखूँ जे पूर्व दशहरा एमती एक बड़ धरणर कोरेक्स संबलपुर पुलिस जबत करथिला एवं आज जदि देखिए यह बोधे संबलपुर इतिहास सबुठ बड़ रैकेटर पर्दाफाश होती कहले भूल हम ना। आम अच्छु एसपी परिसर में, एसपी ऑफिस परिसर में भितर प्रेसमिट चली आप देखुए ये रोचे से कोरेक्स बोतल जहाँ 10,800 बोतल सजे एसपी ऑफिस बा कार्यालय सम्मुखें रखाई। नीलडुंगरी पड़िया जिते ट्रक जोगे यही सबू कोरेक्स को कलिकतारू अणा जाइथिला एवं ट्रक जोगे कलिकतारू आसीथिला एई सबु कोरेक्स। तेबे एठिका जो पेडलर रहिचंती, जो माने गली कंदी रे कोरेक्स व्यवसाय करंती, सेमानक पाखकू एई सबु कोरेक्स पहुंची तांता। जेतु होली अछि, होली समय जेतु यार ह्यूज डिमांड रहउची, मद दुकान गुडी को बंद रहउची होली पई, सेही समय गली कंदी रे याकू चढ़ा दर रे बिक्री करा जाई थांता। तेबे कथा उठुची जे एई घटना रे बरगढ़, सोनपुर, संबलपुर एमिति तीनोटी जिल्लार पाखापाखि आपण देखिबे 26 जनकू सदर पुलिस गिरफ करछि। एते सारा संबलपुर पुलिस रो विभिन्न थानार थाना अधिकारी माने ये चढ़ऊ सामिल होते। आप देखुए जे 10,800 बोतल कहले गोटे छोटिया अमाउंट नुह एवं यार आनुमानिक मूल्य पाखापाखि 21 लाख टंका हे बोली जहाँ पुलिस पक्षर सूचना मिली। भितर संबलपुर एसपी मुकेश भामू बर्तमान सांबादिक सम्मेलन किंतु आप देखुए जे जेहेतु ए 10,800 बोतल कप सिरप जबत होती। पूर्व दशहरा गोटे ह्यूज अमाउंटर जबत करथिला पुलिस। तेबे सबुठ बड़ कथा होची जे ये जो चोराचालान होची कलिकतारू कोरेक्स संबलपुर को आसूची। तेबे कलिकतारू संबलपुर आसिला बाटरे जहाँ भी आप चेकगेट कहतु बा जहाँ भी गला बाट रोची से बाट दे कोरेक्स सब आसूची। सही समय पुलिस सेठिकार धरबार सफल होनी बा जिते कलिकतारू कोरेक्स ओडिशा को पहुंचुची सही समय बाटर कौन जगह ये सब धरा पड़ुनी। केते चतुरतार सहित एमाने सब कोरेक्स को संबलपुर आनी पश्चिम ओडिशा नेटवर्क तैयारी करिसेंती कोरेक्स सब बिक्री करबा पई। तेबे निश्चित भाव में कहि परिबा जे गोटे ट्रक, गोटे बोलेरो, दुईटी टेम्पू एवं 12टी मोबाइल जहाँ जबत करथिबा कथा सूचना आसूची। गोटे स्कूटी अच्छी, गोटे बुलेट रही। तेबे आप देखुए जे केते ह्यूज अमाउंट रो कोरेक्स 21 लाख टंका रो कोरेक्स बोली कहा जाउची। प्रति बोतल वर्तमान समय 200 टंका हबो बोली अनुमान करा जाउची जहाँ मार्केट रो दर रही एवं जो बेआईन भाव में कोरेक्स सब बिक्री करुचंती। तो यह ही कह जाई परिबो जे संबलपुर पुलिस होली पक्षरु निर्वाचन पूर्व गोटे बड़ धरणर रैकेट रो पर्दाफाश करिछि। नहले ये सब कोरेक्स युवपीढ़ी को हाथ को जाई पुणी से माने कोरेक्स ये मायाजाल अपेक्षा करने पड़ो और जो भाव धरण जबत करा होली पूर्व एक बड़ सफलता पुलिस को मिली निश्चित, किंतु किंगपिन पर्यंत पहुंचार आवश्यकता। बहुत बहुत धन्यवाद गुणमणि आपन सविशेष सूचना पाई।